कौन ज्यादा खराटे लेते, आप या आपकी पत्नियां? खैर साहब, कराटे तो मैं ज़्यादा लेता हूँ। आप ज्यादा लेते हैं। और सर हम दोनों में से शायद कोई भी खराटे नहीं लेते। दोनों नहीं लेते दोनों खराटे? साइलेंट है। दोनों साइलेंट हाँ, है। एकदम साइलेंसर लगा के सोते। आपको क्या लगता है कि आपके जो मर्द हैं यहाँ पे वो खराटे लेते हैं? कभी आवाज ही नहीं आती, सोते समय में तो कराटे की आवाज ही नहीं आती ना। पक्की बात, आप चेक करती कि है या नहीं है? हाँ, चेक कर लीजिए। कहीं पड़ोस के घर में कहीं रात को झाड़ू वाड़ू देने तो नहीं गए? साफ सफाई करने के लिए तो नहीं गए? नहीं नहीं नहीं। क्योंकि आप बहुत टॉर्चर करती हैं, तो ये डरते हैं। बहुत डराई है सर इसने मुझको। अच्छा,